हम दरिया के किनारे पहुंच गए, लेकिन जैसे ही हम पहुंच गए तो परिंदे उड़ने लगे थे, क्योंकि अब शिकार का टाइम ख़त्म होने वाला था। तो फिर भी हमारी कोशिशें रंग ले आई और थोड़ा बहुत हाथ में आ गया। हमारा एक सरदार वली भाई ने बहुत अच्छे 2-3 शॉट मारे, बहुत दूर तक इसने निशाना लगाया था। इसके बाद हमने बहुत कोशिश की, लेकिन कुछ खास हाथ नहीं आया। तो क्योंकि परिंदे सारे भागने लगे थे और उसकी फीडिंग का टाइम ख़त्म हो गया था। टाइम अभी 11 बजे होने वाले थे। इस वजह से हमने फैसला किया कि अब हम मछली का शिकार करेंगे। तो इसके बाद हमने अपना सेटिंग लगा लिया और मछली का शिकार किया, लेकिन उसकी वीडियो हम ना बना सके क्योंकि वो मछली पकड़ना भी था, तो वीडियो इसलिए छूट गई। लेकिन अभी बाद के मनाज़िर आपको दिखा देंगे। ये है जी बिलाल साहब, जो कि बहुत अच्छा और उसूल वाला शिकारी है। और ये है जी जनाब फहर आलम साहब, जो कि आज बहुत थके हुए हैं। दोस्तों, तो ये रहा हमारा बड़ा भाई सजाद हैदर, जो अभी मछलियाँ डाल रहा है।
जानते ही होंगे इंजीनियर अब्दुल हक साहब कह रहा था कि ये जो स्कोप लगा हुआ है इसमें अभी थोड़ा मसला है, तो अब्दुल हक साहब उसको ठीक कर रहा है।